अस्सलाम वालेकुम। अक्सर वालिदैन हमारे पास आते हैं और हमसे पूछते हैं कि हमारे बच्चे को नज़ला है, ज़ुकाम है, खांसी है, क्या हम उसे केला दे सकते हैं? या वो ये पूछते हैं कि सर्दियों में बच्चों को केला दे सकते हैं, क्या वो रेशा करता है, क्या केला खाने की वजह से ज़ुकाम और खांसी ज़्यादा होता है? और अक्सर ये पूछते हैं कि हम रात के वक्त में बच्चों को केला नहीं देते कि कहीं बच्चों को रेशा ना हो जाए, तो इसमें क्या सच्चाई है? आज हम देखते हैं कि क्या वाकई केला खाने से रेशा बढ़ता है। आज जो हम बात करेंगे साइंस और रिसर्च पे मबनी होगी, एविडेंस बेस्ड बात करेंगे इंशाल्लाह। इसमें कोई मेरी अपनी राय शामिल नहीं होगी, आप जाके लिटरेचर चेक भी कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि रेशा क्या होता है। आपने अक्सर सुना होगा कि ज़ख़म ख़राब हो गया, उसमें पीप पड़ गई या रेशा पड़ गया, तो ये वो वाला रेशा नहीं होता। ये वो रेशा है जिसे हम मेडिकल ज़ुबान में म्यूकस कहते हैं। तो म्यूकस वो पानी की तह होती है जो नाक और सांस की नालियों में मौजूद होती है। ये हिफाजती तह अल्लाह ने बनाई है ताकि जो वायरस और बैक्टीरिया जिस्म में दाखिल हो उनके खिलाफ ये हिफाजती तह होती है। ये हमारे दिफाई निज़ाम का हिस्सा है। कोई भी एलर्जी करने वाली चीज़, कोई एलर्जन या बैक्टीरिया या वायरस जब जिस्म में दाखिल हो तो ये म्यूकस उन्हें रोक कर साफ करने में मदद करती है। जब बच्चों को मुख्तलिफ बीमारियां होती हैं जैसे कि एलर्जी, वायरल या बैक्टीरियल खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, तो उन कंडीशंस में बच्चे का म्यूकस आम रूटीन से बढ़ जाता है। यानी ये हिफाजती तह बढ़ जाती है ताकि एलर्जन को या वायरस या बैक्टीरिया को जल्दी से साफ किया जा सके। इसको हम म्यूकस कहते हैं। ना ये रेशा है, ना पीप है, ना कोई नुकसानदेह चीज़ है। आम जुबान में क्योंकि इसे रेशा कहा जाता है तो हम ये समझते हैं ये कोई नुकसानदेह चीज़ है, हालांकि ये हमारे फ़ायदे की चीज़ है और हमारे दिफाई निज़ाम का इम्पोर्टेंट हिस्सा है। अब आते हैं असल सवाल की तरफ, क्या केला खाने से रेशा बढ़ता है? तो इसका जवाब है बिल्कुल नहीं। ऐसी कोई साइंसी वजह या रिसर्च नहीं है जिसमें बताया हो कि केला खाने से रेशा बढ़ता है। केले में विटामिन सी, विटामिन B6, फाइबर और नेचुरल कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जो बच्चे के लिए इंतहाई मुफीद होते हैं। ये सब बच्चों की सेहत बेहतर करते हैं और उनके दिफाई निज़ाम को बेहतर करते हैं। केला खाने के बाद उसका नरम सा टेक्सचर ज़ुबान पे और मुंह में महसूस होता है। शायद उस वजह से ये कंफ्यूजन है कि शायद केला रेशा करता है और ये फेफड़ों में जाके जम जाता है, लेकिन ये फैक्ट नहीं है। केला मैदे में जाके हजम हो जाता है, इसके अज्जा टूट कर खून में शामिल हो जाते हैं और बच्चे की नशो नुमा में फ़ायदेमंद होते हैं। ये बराह रास्त फेफड़ों में नहीं जाता और ना वहाँ जाके जमता है। अलबत्ता ये ज़रूर मुमकिन है कि हज़ारों में से एक बच्चे को केले से एलर्जी हो। जैसे आपने सुना होगा कुछ बच्चों को नट से एलर्जी होती है, मूंगफली से एलर्जी होती है, किसी भी इंसान को किसी भी चीज़ से एलर्जी हो सकती है। तो अगर आपके बच्चे को केले से एलर्जी है, केला खाने के बाद उसको छींकें आती है, जिस्म पे खारिश होती है, तो आप बच्चे को केला मत दें। इसके अलावा केले का नज़ला, ज़ुकाम, खांसी से, रेशे से कोई ताल्लुक नहीं है। ना ये बीमारी पैदा करता है, ना बीमारी को बढ़ाता है, ना ही जिस्म में रेशा करता है। ये एक महफूज ग़िज़ा है जिससे आप बच्चे को बआसानी दे सकते हैं। इन तमाम मालूमात के बाद भी कुछ लोग हो सकता है मेरी बात से एग्री ना करें, तो उनके लिए हम हदायत की दुआई कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी एक और वीडियो चेक करें, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा।